इसका आउटपुट प्रोग्राम है। यहाँ पे देखिए सेट बिल्कुल चालू है, जो कि आउटपुट आपको यहाँ पर नहीं देखने के लिए मिल रहा है। खोलने के बाद देखते हैं क्या इसमें दिक्कत है, कहाँ से इसका फॉल्ट है। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे लोग जो है कि वीडियो देखते हैं, ऐसे देखा जाए तो 98% 99% जो है कि वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। पता नहीं क्यों भाई, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, आपके लिए कुछ भी नहीं है लेकिन हम लोग के लिए बहुत कुछ है भाई। तो एक सब्सक्राइब तो कर लिया कि रहो। ये पहले ही यहाँ पर फटा हुआ आपको दिख रहा है। आप देखिए यहाँ पर एक कैपेसिटर जो है कि फटा हुआ पड़ा है। और एक चीज आपको यहाँ पर देखिए हीट सिंक कंपाउंड का यहाँ पर जरूर से आप यूज कीजिएगा। क्या कि आपका जो है कि आईसी का लाइफ ज्यादा देर बना हुआ रहेगा। 25 वोल्ट और 220 यूएफ का यहाँ पर हम यूज कर रहे हैं। इसमें कंट्रोलर काम ही नहीं कर रहा है, जो कि हम इसको टेस्ट करें सही से। हमने यहाँ पर इसको फिट कर लेते हैं इस तरफ से।